हेलो गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस, ये हमारे पास एक आईएफबी की पीसीबी आई थी रिपेयरिंग के लिए। इसके अंदर जो कस्टमर ने हमें प्रॉब्लम बताई है, उन्होंने दो चार जगह चेक करा लिए, लेकिन इसके जो बटन थे ये वाले, ये काम नहीं कर रहे थे। जिसके पास भी उन्होंने दिखाई, उन्होंने यही बताया इसका माइक्रो कंट्रोलर जो है वो ख़राब हो चुका है। मतलब पल्स वगैरह कुछ दे रहा है, ले रहा है, ऐसा कुछ सिस्टम था। तो फ़िलहाल तो इसके अंदर कोई भी दिक्कत थी नहीं। हमने इसकी हिस जो थी, हार्नेस जैक भी बोल सकते हैं, ये 10 तार वाला जो जैक था यही ख़राब था। ये दिखा तो रहा है ओके, लेकिन ये ख़राब है। कंटिन्यूटी तो बज रही है, मतलब वही पल्स आ जा नहीं रही होगी, इस वजह से ये कई बार ओके चीज़ दिखाती है और वो भी ख़राब होती है। फिजिकली ओके दिखा रही है, लेकिन ये ख़राब है। तो हमने इसके अंदर कुछ भी नहीं किया। ये जो अपने पास वायर रखी हुई दिख रहे हो आप, ये 10 तार वाली, इसको हमने यहाँ से यहाँ कनेक्ट कर दिया और ये हमारी पीसीबी जो है ओके हो चुकी है। मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। मैं लाइट को ऑफ कर देता हूँ क्योंकि ये शीशे का पैनल है, जिस वजह से लाइट दिखेगी नहीं। तो मैं लाइट ऑफ करता हूँ। तो मैं पीसीबी को ऑन करता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये अब ओके हो रहे हैं। डोर स्विच मैंने कनेक्ट कर दिया था, ये देख सकते हैं। ये जो जैक है, ये देखिए, ये टाइमिंग काम कर रही है। अब इसके सारे प्रॉपर बटन काम कर रहे हैं। कोई सा भी दबा लो, सब पे आवाज़ आ रही है। तो आई होप गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। छोटी छोटी मिनी मिनी टिप्स आपको देते रहेंगे। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। और मैंने प्रॉपर एसी पीसीबी की लॉन्ग वीडियो बना रखी है, हो सके तो जाके आप उसे देखिएगा। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।